बंगळुरूमध्ये आज मान्सून पूर्व पावसानं अक्षरशः धुमाकूळ घातलाय पावसाळ्याची कितपत तयारी झाली आहे याची परीक्षा पावसानंच घेतली आहे पाऊस अजूनही सुरू झाला नाही तोच बंगळुरूच्या रस्त्यांवर मात्र बोटी उतरवण्याची वेळ आली आहे पाहुयात हायटेक सिटीचे कसे हाल झालेत आय टी सिटी बंगळुरूची पावसानं लावलेली ही वाट या आय टी सिटीची पावसानं पार दाणादा उडवून दिलीय घरात पाणी साचलंय रस्ते पाण्यात गेले मेट्रो स्टेशन मध्ये पाणी साचलंय क्रिकेटची मैदानं पाण्यात बुडालीय रस्त्यावर बोटी उतरवण्याची वेळ आहे आणि पाणी एवढ्या प्रमाणात साचलंय की जेसीबीनं रस्त्यावरचं पाणी काढण्याची वेळ आलीये बंगळुरू मध्ये शनिवारी संध्याकाळी सुरू झालेला पाऊस दोन दिवस झाले धो बरसतोय बंगळुरू साठी ऑरेंज अलर्ट जारी करण्यात आलाय कर्नाटकची राजधानी बंगळुरू सह सोळा जिल्ह्यांमध्ये मुसळधार पावसाचा इशारा देण्यात आलाय चक्राकार वाऱ्यांमुळे कर्नाटकात मुसळधार पाऊस पडतोय या वाऱ्यांमुळे पुढे तीन चार दिवसही पावसाचा इशारा देण्यात आलाय काम करते तीन बजे से यही हालत है और आप देख सकते हो पूरा कम्प्लीट पूरा रास्ता ब्लॉक हो गया है और घरों से, से पानी आ रहा है और दिक्कत बहुत हो रही है सर हम लोगों का डेली काम यही पे चलता है लेकिन काम ही नहीं हो पा रहा है ऐसा बहुत ज्यादा दिक्कत हो गया है सर अर्लियर देल शेप ऑफ वॉटर ड्राइन आउट सो देर इज कमिंग बैक सो दे स्मॉल होल टू एग्जिट ंगर इज अदर वन वेर देंट वर्क इज गोइंग टू स्टार्ट बट वी डोंट सी द प्रोग्रेस देर बारिश तीन चार घंटे पांच घंटे से ज्यादा पड़ता है तो रोड में ऐसे पानी जम जाता है और हमारे अपार्टमेंट में तो बेसमेंट है बेसमेंट बेस्में तो में सब गाड़ी अटके हुए हैं कोई भी गाड़ी नहीं निकाल पा रहा है और सबका सब, सब पॉपुलेशन का तो ट्रांसपोर्टेशन ही एकदम बंद हो जाता है इतने लोग बस पे डिपेंडेंट रहते हैं हाँ। कुछ लोग ऑटो पे ऑटो वाले हाँ। ऐसे वेदर में एक्स्ट्रा हाँ। पैसे पूछते हैं वरना ऑटो राइड कैंसिल कर देते हैं मैं काना, काना को। हाँ अभी यहाँ तो एक दो दुकान खुले हुए हैं लेकिन यहाँ पे अगर दूध हो गया सब लोग यहाँ से आके दूध खरीदेंगे दूध हो गया तो वहाँ जाना पड़ेगा वहाँ कैसे जाएंगे काही वर्षांतला हा सर्वाधिक पाऊस पाउस स्थान है कर्नाटकातल्या केंगेरीमध्ये सर्वाधिक एकशे बत्तीस मिलीमीटर mm पाऊस पडला तर उत्तर बंगळुरूमधल्या वडेरहल्लीमध्ये एकशे एकतीस पूर्णांक पाच मिलीमीटर पाऊस पडला इतर अनेक भागातही रात्री शंभर पेक्षा जास्त पाऊस झाला जोरदार वाऱ्यांमुळे अनेक ठिकाणी झाडं कोसळली आणि वाहनांचं नुकसान झालं पावसाळ्याआधीच पडलेल्या एकाच दिवसाच्या पावसानं बंगळुरूची अशी पुरती वाट लागली आहे बंगळुरूच्या रस्त्यांचे अक्षरशः समुद्र झाले बता रहे हैं कि कहाँ तक पानी इनके घर में घुसा है देखिए सोफे पे यहाँ पर जो लिविंग रूम है उसकी हालत देखिए डाइनिंग टेबल के आसपास पूरे घर में किचन में सभी जगहों पर पानी है तो आप लोगों ने कभी सरकार से बात नहीं की इस बारे बहुत में? बहुत बात किया है दस साल से ये हो रहा है और मंत्री से भी बात किया यहाँ का एम से भी कोई फर्क नहीं आते हैं राउंड में कुछ बोल के चले जाता है यहाँ पर अभी दीवार बना रहे राजकलवे के पास वो भी कंप्लीट नहीं है दो साल से वो रेलवे वेंट कंप्लीट नहीं करते तीस साल का पुराना लेआउट है आज तक सुज ट्रीटमेंट प्लांट नहीं कनेक्ट किया इंदिरा नगर हरमाऊ साई लेआउट केंद्रीय विद्यालय केंद्रीय विहार माफ कीजिएगा कोरबंगला सिल्क बोर्ड जंक्शन ये सारे वो इलाके हैं जहाँ पर हालात इस वक्त कुछ इसी तरह के देखने को आपको मिलेंगे हर जगह पूरी तरह से पानी है और लोगों का जीना मुश्किल हो गया है सरकारें बदली हैं हर सरकार नए वादे करती है भरोसा दिलाती है कि अगली बार ऐसे हालात नहीं होंगे करोड़ों रुपए खर्च होते हैं लेकिन हालात इस शहर के जैसे के तैसे रहते हैं और इसकी सबसे बड़ी वजह है या तो लेक बेट पर कंस्ट्रक्शन या फिर झील पर कंस्ट्रक्शन या फिर झील की तरफ ले जाने वाले जो रास्ते हैं उस पर अतिक्रमण और साथ में कई जगहों कई बार ये भी देखा गया है कि ज्यादातर जो इस तरह के हालात बिगड़े हैं वो इसलिए बिगड़े हैं क्योंकि बारिश का पानी निकालने का जो रास्ता है के लिए जो नाले बने हैं उस पर काफी जगहों पर अतिक्रमण हुआ है सरकार का कहना है कि लगातार वो कोशिश कर रहे हैं अतिक्रमण को हटाने की लेकिन हालात नहीं बदले हैं बेंगलुरु से कैमरामैन गोविंद मूर्ती के साथ निहाल खिदवई एन डी टीवी इंडिया चोवीस मे पर्यंत बंगळुरु शहरात ढगांच्या गडगडाटासह पावसाची शक्यता वर्तवण्यात आली आहे आणखी महत्त्वाचं म्हणजे वारे आणि पावसामुळे वीज पुरवठा खंडित होण्याची शक्यताही आय एम डी न वर्तवली आहे बंगळुरू शहर आय शहर आणि हायटेक शहर म्हणून ओळखलं जातं मात्र पावसानं या हाईटेक सिटी ची पार वाट लवी है ब्यूरो रिपोर्ट एन मराठी